I am your English teacher, Vani, and I am delighted to welcome you to our beautiful learning journey with Novalearn Books, an imprint of Mount Enlightenment International. Today, we will enjoy a short yet very meaningful poem titled The Arrow and the Song by Henry Wadsworth Longfellow. Though the poem is brief, it carries a deep message about our actions and words. In the poem, the poet compares an arrow and a song. When the arrow is shot and the song is sung, both seem to disappear into the air, and the poet does not know where they go. However, after a long time, he finds the arrow lodged safely in an oak tree and the song living warmly in the heart of a friend. The poem beautifully captures the timeless essence of true friendship. ये जो कविता है ये एक ट्रू फ्रेंडशिप की जो टाइमलेस खुशबू है वो उसके विषय में है. ए बॉन्ड दैट रिमेन स्ट्रॉन्ग एंड मीनिंगफुल अक्रॉस टाइम एंड डिस्टेंस. जो फ्रेंडशिप का बॉन्ड है वो ऐसा है कि जो मीनिंगफुल रहता है चाहे कितना भी समय हो जाए कितनी भी दूरियां आ जाएं लेकिन जो बॉन्ड है वो हमेशा बना रहता है. It reminds us that our words and action much like arrows or song released into the world. ये हमें याद दिलाती है कि जो हमारे शब्द हैं जो हमारे एक्शन हैं वो एरो की तरह हैं या सॉन्ग की तरह जो कि संसार में रिलीज हो रहे हैं. कैरी पावर बियॉन्ड आवर साइट. वो ऐसी पावर रखते हैं जो कि हमें दिखती भी नहीं है. दो वी मे नॉट ऑलवेज विटनेस द इमीडिएट रिजल्ट ऑफ व्हाट वी से और डू देयर इफेक्ट कैन रीच फार एंड लिंगर लॉन्ग आफ्टर. उनका जो रिजल्ट है उसका उनका इमीडिएट रिजल्ट हमें नहीं मिलता जो भी हम कहते हैं या जो भी हम करते हैं लेकिन उनका इफेक्ट दूर दूर तक बहुत लंबे समय तक रहता है. ए काइंड गेस्चर ए थॉटफुल वर्ड और ए सिंसियर फ्रेंडशिप कैन लीव एन इनविजिबल मार्क ऑन समवन्स हार्ट. एक काइंड गेस्चर मतलब अच्छा कार्य है बड़े अच्छे शब्द सिंसियर फ्रेंडशिप ये एक इनविजिबल ऐसा मार्क छोड़ते हैं ऐसा हमारे दिल पर किसी के दिल पर इस तरह का निशान छोड़ते हैं जो कि हमेशा रहता है. ऑफरिंग कंफर्ट सांत्वना मिलती है उससे शक्ति मिलती है और जो इन अनएक्सपेक्टेड मोमेंट और अनएक्सपेक्टेड मोमेंट में भी उससे हमें खुशी मिलती है. द पोएम जेंटली टीचेस दैट इवन द स्मॉलेस्ट एक्सप्रेशन ऑफ केयर और लॉयल्टी कैन इको थ्रू टाइम प्रूविंग दैट ट्रू फ्रेंडशिप वंस गिवन नेवर ट्रूली फेड्स. पोएम हमें बताती है ये पोएम हमें सिखाती है कि हमारा बिल्कुल छोटे से छोटा एक्सप्रेशन जो हम किसी की केयर कर रहे हैं या किसी के प्रति लॉयल हैं वो बहुत लंबे समय तक इको करता है मतलब गूंजता है हमारे माइंड में दूसरों के दिल में और ये प्रूव करता है ट्रू फ्रेंडशिप को जो कि एक बार दी जाती है एक बार हो जाती है वो कभी भी फेड नहीं होती. ट्रू फ्रेंडशिप इट इज़ क्वाइट फोर्स दैट शेप लाइव्स ऑफन इन वेज वी मे नेवर फुली रियलाइज. ये ऐसी क्वाइट फोर्स है ये ऐसी शांत फोर्स है जो कि हमारे जीवन को एक शेप देती है कई तरीके से जिसको हम कभी शायद महसूस भी नहीं करते. यूज दिस गाइडिंग क्वेश्चन. हैव यू एवर सेड और डन समथिंग स्मॉल दैट मेड ए बिग डिफरेंस टू समवन एल्स. क्या आपके पास कोई ऐसा एक्सपीरियंस है कि आपने कोई छोटा सा काम किया है और उसका किसी की लाइफ पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है. व्हाट डज ट्रू फ्रेंडशिप मीन टू यू. सच्ची मित्रता का तुम्हारे लिए क्या मतलब है. हाउ कैन वर्ड्स एंड एक्शन ट्रैवल बियॉन्ड व्हाट वी सी. शब्द और एक्शन किस प्रकार ट्रैवल कर सकते हैं जो कि हम नहीं देख पाते. लेट स्टार्ट द पोएम. आई शॉट एन एरो इनटू द एयर. इट फेल टू द अर्थ. आई न्यू नॉट वेयर. For so swiftly it flew, the sight could not follow it in its flight. इसमें नरेटर कहते हैं पोएट कहते हैं कि मैंने हवा में एक तीर चलाया मतलब कुछ ऐसा तीर का सिंपली मीनिंग तो तीर ही है एरो है और दूसरा मीनिंग भी है इसका. पहले इस सिंपल मीनिंग को समझते हैं. वो जमीन पर गिरा पर मुझे नहीं पता कहाँ गिरा. इतनी तेजी से उड़ा स्वीटली इट फ्लू कि मेरी दृष्टि उसका पीछा ही नहीं कर पाई. उसी प्रकार दूसरा अर्थ ये है कि यदि हमने किसी को कोई गलत शब्द कहे गुस्से में कुछ बोला तो वो कहाँ लगे किसके दिल में लगे क्या हुआ हमें नहीं पता. हमने तो कह दिया बस हमने उसका सोचा ही नहीं परिणाम क्या होगा रिजल्ट क्या होगा. I breathed a song into the air. It fell to the earth, I knew not where. For who has sight so keen and strong that it can follow the flight of song?
आगे नरेटर कहते हैं, पोएट कहते हैं कि मैंने एक गाना गाया हवा में, जो कि कहीं ना कहीं तो जो अपनी पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण है, हर चीज़ कहीं ना कहीं आके ज़मीन पर ही आती है, कुछ भी चीज़ हो। तो मुझे नहीं पता वो मेरा सॉन्ग कहाँ गया, किसने सुना, क्या हुआ। और ना ही किसी की दृष्टि इतनी मजबूत हो सकती है, इतनी स्ट्रांग हो सकती है कि वो देख सके कि जो सॉन्ग की फ्लाइट है उसका पीछा कर सके। नहीं मुझे पता। दूसरा, इसका जो मीनिंग है वो ये है कि मैंने किसी के लिए सहानुभूति वाले शब्द बोले, गाना बड़ा अच्छा गाया कि उसमें सबके लिए केयर छिपी हुई थी। तो मुझे नहीं पता वो कहाँ कहाँ गया, किसने सुना, मुझे नहीं पता। लेकिन मेरी दृष्टि, किसी की भी दृष्टि इतनी स्ट्रांग नहीं हो सकती जो उस सॉन्ग की फ्लाइट का पीछा कर सके, या मेरे शब्दों की फ्लाइट का पीछा कर सके जो मैंने अच्छे शब्द कहे। बुरे शब्दों को एरो से कंपेयर किया गया और अच्छे शब्दों को सॉन्ग से कंपेयर किया गया। लॉन्ग लॉन्ग आफ्टरवर्ड इन एन ओक आई फाउंड द एरो स्टिल अनब्रोक एंड द सॉन्ग फ्रॉम बिगनिंग टू एंड आई फाउंड अगेन इन द हार्ट ऑफ ए फ्रेंड। बहुत बहुत समय के बाद मैंने देखा कि जो मेरा तीर था वो मेरे उससे निकल कर, मेरे बो से निकल कर वो लगा ओक के पेड़ में, और अभी तक भी वो टूटा नहीं था, उसने पेड़ में छेद कर दिया था, वहाँ पे ऐसे अनब्रोक खड़ा हुआ है वो। और जो मेरा सॉन्ग था, जो मैंने सॉन्ग गाया था, वो मैंने देखा कि मेरा एक मित्र बहुत पहले काफ़ी दूर उस सॉन्ग को गा रहा है, वो शुरू से अंत तक उसने सारा सॉन्ग वही गाया। तो कहने का तात्पर्य है कि जो बुरे शब्द हैं वो किसी के दिल में इतने चुभ गए कि बिल्कुल उसको बहुत परेशानी हुई, हर्ट किया, वो शब्द नहीं टूटे। और लेकिन जो मैंने अच्छे शब्द बोले, जो मैंने गाना गाया, वो मेरे फ्रेंड को इतने अच्छे लगे कि वो भी उसको बार बार रिपीट कर रहा है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि हमें अपने जो शब्द हैं उनको बोलने से पहले उनके रिजल्ट के विषय में सोचना चाहिए। तो हमें अपने शब्दों को बोलने से पहले उनके रिजल्ट के विषय में सोचना चाहिए। Dear students, the poet wants us to understand that our actions and words may travel far beyond our sight, but they always leave an impact. Kind words, like a beautiful song, can stay in someone's heart forever, while our deeds also return to us in unexpected ways. I hope this poem reminds you to choose your words and actions wisely, because even small things done with goodness can have lasting effects. See you soon with another thoughtful poem that teaches life's gentle lessons.